समर कलेक्शन के हिसाब से बहुत ही बेहतरीन 4 कलर पेस्टल्स में आए हैं, जो कि है मल चंदेरी में। आइए एक एक करके सारे सूट्स देखते हैं। ये है आपका ब्राउन कलर मल चंदेरी में, और इसमें स्पेशलिटी ये है कि पूरा एम्ब्रॉयडरी का वर्क है, बिल्कुल समर्स के अकॉर्डिंग। यह रहेगा आपका शर्ट पीस कुछ ऐसा, बूटी दामन के साथ, बैक प्लेन आएगी, प्लेन बनारसी कॉटन बॉटम आने वाली है। और इसका दुपट्टा बहुत ही खूबसूरत आपका हैवी दुपट्टा आने वाला है, जिसके यहाँ भी वेडिंग्स वगैरह हैं, पार्टीज़ हैं समर्स में, उसके लिए बेस्ट है। 4 साइड बॉर्डर के साथ आने वाला है ये हैवी दुपट्टा, और विथ टैसल एंड ऑल। आइए कलर्स की बात करते हैं। ये था आपका ब्राउन, सेकंड कलर आपका स्काई ब्लू आएगा, सेम डिज़ाइन शर्ट एंड दुपट्टा। थर्ड इज़ योर येलो शर्ट एंड दुपट्टा, एंड फोर्थ इज़ योर dusty green shirt and dupatta. To buy this, take a screenshot and share it on our WhatsApp number.